अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको ये टूटी हुई एक बच्चे की कार है, इसको मैं आपको एक नए तरीके से चलाना सिखाऊंगा कि इसको कैसे दोबारा से बनाकर चलाया जा सकता है। ठीक है, वीडियो आप गौर से देखें। इसमें मुझे ग्लू चाहिए होगी और ये ढक्कन चाहिए होंगे, स्क्यूर स्टिक्स चाहिए होंगी, फिर कटर चाहिए होगा। तो ये कुछ चीज़ें चाहिए होंगी और मैं बनाने लगा हूँ, आप देखें। अगर इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और बेल का बटन भी दबा दें ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। चलें अब स्टार्ट करते हैं।